have started with what is filter, how it is a frequency selective circuit. Then we have classified into analog and digital. Then you can say audio frequency range and radio frequency range, then passive and active. So in such way, we have classified this one. Then we have seen what are the different application and their frequency responses. Different types of filters like low pass filter, high pass filter, band pass filter, band reject filter and all pass filter. In earlier curriculums, all the filters were there in course, but in your case, only low pass and high pass is there. But from the communication point of view, you must know at least band pass filter. So that we can see. So we have seen the frequency response, low pass filter, then what is pass band, what is stop band, what is the cutoff frequency, then there is a roll off rate. So like this, if this is said to be a, this is said to be a rolling off where the gain is decreasing at certain rate. So mostly it is termed like 20 decibel per decade, or it can be 40 decibel per decade or 60 decibel per decade, like that term comes. Okay. So as it is a decreasing, we'll say minus 20, minus 40, like that one. As it is an increasing one, we can say plus 20 decibel per decade. So you know the frequency response if this is in dB. So we can say for a decade change in frequency, there is a 20 decibel of amplitude change or gain change. That's why the roll off rate is, slope is 20 decibel per decade change in frequency. So that is, it gives us the order of the filter that we'll learn. Then we have seen a realistic frequency response. In some way, there is no ripple in the passband as in the stop band, but there are somewhere some ripple is also possible. So these are the terms. And then we have seen in the passive filters, how the circuits are there for low pass filter, then high pass filter, then band pass filter, their frequency response, etc. And notch filter 20 that we have seen. Okay. Now we'll see why do we go for active filter. Let us see the advantages. Can anybody tell me what is the advantage of active filter? Or you can guess at least. This we are comparing with passive filter. Passive is easy. You do not require any transistor or op amp. But still, if you are using it, what are the advantages? So there must be certain advantage. That's why you are using it. Otherwise, you might have not used this one. So let us see one by one. So first is, it eliminates the need for inductor. Why eliminate? Because only with the capacitor it is possible. Need for inductor. Now, what is the advantage if we are replacing this one? Because which are, ye jo inductor hota hai, ye bulky hota hai. It is large, heavy and costly elements. So that is the drawback associated with this one. It is large in size, heavy, costly. In all sense, there is a drawback associated with this one, particularly in AF range. Can anybody tell me why? I already discussed this one. And AF and low frequency range. Yeh hamesha ke liye aapko yaad reh sakta hai. If you can recall the frequency of oscillation ya cutoff frequency ke formula agar thoda andaaz laga sakte hai, toh oscillator mein bhi hum log nahi use kar sakte. LC oscillator wagare ya jisko bolte Colpitt ya Hartley dono jo hai, wo audio frequency range mein hum log nahi use kar sakte. Maine bataya tha kyun nahi use kar sakte. Yeh yaad rakhna hamesha. F is equal to 1 upon 2 pi root LC. जब एलसी टाइप के कोई भी कंपोनेंट रहेंगे तो इस तरीके का फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑपरेशन होगा या फिर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होगी. वैसे ही आरसी का रहेगा तो ये 1 अपॉन 2 पाई आरसी आएगा. अगर दो है 2 पाई r1 r2 c1 c2 यानी आप ये स्क्वायर होकर अंडर रूट से बाहर निकल जाएगा. तो इसका मतलब है कि ये फ्रीक्वेंसी पर इनवर्सली प्रोपोर्शनल रहता है. ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मतलब अगर फ्रीक्वेंसी कम करोगे तो ये इंडक्टर का साइज या कैपेसिटर का साइज बहुत बढ़ेगा. तो एक लिमिट के बाद इंडक्टर की साइज बढ़ाना पड़ेगा. तो वही प्रॉब्लम है कि एएफ रेंज में या लो फ्रीक्वेंसी रेंज में ये इंडक्टर इतना हेवी हो जाता है, इतना लार्ज हो जाता है कि इसकी इतना कॉस्टली हो जाता है कि दैट इज नॉट अफोर्डेबल. बट विद द एक्टिव फिल्टर हम लोगों को इंडक्टर की गरज नहीं पड़ती है. होप आई हैव मेड इट क्लियर. यस सर.
तो द ऑप एम्प का एक एडवांटेज यानी कि हम लोग गेन मिल सकता है, वी कैन, जो बहुत सारे आरसीआरसी या एलसीएलसी लगाएंगे तो लास्ट में आउटपुट अटेन्यूएट हो सकता है. सो देयर इज अ पॉसिबिलिटी दैट आवर सिग्नल मे नॉट बी ऑफ द रियलिस्टिक वैल्यू और फिजिबल वैल्यू फॉर द मैग्नीट्यूड और एम्पलीट्यूड इज कंसर्न. सो वी नीड टू हैव सर्टन गेन एलिमेंट और वी कैन से एम्पलीफिकेशन. सो द ऑप एम्प इज कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग गेन, हेंस इनपुट सिग्नल इज नॉट अटेन्यूएटेड एज इन passive filter. So that is the advantage. Then another advantage is due to high input resistance and low output resistance of op amp, the active filter does not cause loading of the source or load. So it will not load to the source or the load. Hence we can say excellent isolation properties are there. So these are the advantages of the active filters. In that we have some more. It is easily compatible with the ICs. Is readily compatible ICs due to absence of inductor. Inductor raha to kya hota hai? Usme surge aata hai ya spikes aate hai bahut baar. So that may create a problem. Then the range of quality factor Q possible for active filter extends up to 100, few hundred. So good quality factor is possible with the active filter, whereas in the passive it may not achieve up to hundreds of quality factor. Active filter is easier to tune or adjust. Suppose some cutoff frequency you have to achieve, so that tuning is easier in case of active filter, which is very difficult it may be difficult in the passive filter. Their frequency response can be made to approach close to, you can say ideal, can be made to approach the ideal form very closely. तो हमको जैसे लो पास फिल्टर चाहिए, एकदम ये इस टाइप का चाहिए, हमको मिलता है रफली ऐसा, तो हम लोग ऑर्डर और बाकी सब चीजें करके ये काफी हद तक के ऐसा इस टाइप से हम ले सकते, तो काफी हद तक के आइडियल ला सकते हैं. ठीक है, सो दीज आर दी एडवांटेजेस यू कैन से ड्यू टू वेराइटी ऑफ चीपर ऑप एम्प. आजकल तो बहुत सस्ते सस्ते आ गए हैं, पहले ये सब कॉस्टली रहता था, अब नहीं है. एंड दी अब्सेंस ऑफ इंडक्टर, ये सस्ते हो गए. एब्सेंस ऑफ इंडक्टर इज कॉस्टली एलिमेंट. इंडक्टर, एक्टिव फिल्टर आर मोर इकोनॉमिकल देन पैसिव. ओके, सो दीज आर दी एडवांटेजेस ऑफ एक्टिव फिल्टर. मोस्टली इन एग्जाम सच क्वेश्चन इज आस्क्ड, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ एक्टिव फिल्टर. देर आर सम 2-3 ड्रॉबैक ऑफ एक्टिव फिल्टर. आई होप दैट यू विल गो थ्रू और गूगल इट एंड विल ट्राई टू गेट व्हाट आर द limitations of active filter. I hope the active filter advantages are clear to you. Any doubt in that one? No, sir. Now, specifically, there are different filter types which are named as Butterworth filter, then there is Chebyshev, then Kaur filter, C-A-U-E-R. अब इन सब की विशेषता क्या है ये थोड़ा सा देखेंगे एंड विल कॉन्सेंट्रेट ऑन ओनली बटरवर्थ. ओके, सो बटरवर्थ इज देयर, कॉर इज देयर, यू कैन से इट, दीज आर दी सम ऑफ दी मोस्ट कॉमनली यूज्ड प्रैक्टिकल फिल्टर्स दैट अप्रोक्सीमेट आइडियल रिस्पॉन्स. सो इन सब में थोड़ा थोड़ा क्या फर्क है, लेट अस सी. बटरवर्थ फिल्टर, इट हैज बोथ, मीन्स पास बैंड एंड स्टॉप बैंड बोथ are flat. It has a flat pass band and or as well as flat stop band. हमने जब भी देखा था कि ripples आते हैं stop band में और pass band में, तो इसमें दोनों में ripples नहीं आते, दोनों में flat रहता है. Hence it is also called flat filter. यानी दोनों जगह flat है, कई बार ऐसे भी कहते हैं. Next filter है Chebyshev. Chebyshev filter में it has ripple pass band and flat stop band. लास्ट कौन सा रह गया, कॉर फिल्टर. इट हैज रिपल पास बैंड एंड रिपल स्टॉप बैंड, यानी दोनों जगह रिपल है. हर फिल्टर की कुछ न कुछ विशेषता है, इस वजह से वो चीजें अपनी अपनी जगह पे पॉपुलर है. फॉर एग्जाम्पल द कॉर फिल्टर गिव्स द बेस्ट स्टॉप बैंड रिस्पॉन्स अमॉन्ग द थ्री. सो इन दिस वे इफ यू कंपेयर, If you want a sharp stop band, better stop band, you'll go for Kaur filter. Whereas the Chebyshev filter has the sharpest rate of attenuation. So attenuation rate is very sharp in Chebyshev. And the Butterworth filter is a reasonable golden mean, you can say. Reasonable compromise. Yani beech ki cheez, compromise between these three.
Hence, a very popular choice. और हम लोग भी यही पढ़ने वाले हैं. जब आप हायर एजुकेशन में जाएंगे ग्रेजुएशन के लिए तो फिल्टर के बहुत सारे और अच्छे टाइप्स आप देखने वाले. ठीक है, तो वी आर गोइंग फॉर बटरवर्थ फिल्टर. एज अ जनरल रूल यू कैन से एज अ जनरल रूल द हायर द ऑर्डर ऑफ द फिल्टर, मतलब सेकंड ऑर्डर फिल्टर, थर्ड ऑर्डर फिल्टर, फोर्थ ऑर्डर फिल्टर, तो जैसा ऑर्डर बढ़ेगा उतना वो बेटर होगा. कैसे बेटर होगा? वो क्लोजर अप्रोक्सीमेशन विद द आइडियल होगा. द क्लोजर एंड क्लोजर द approximation can be made to ideal, यानी ideal के काफी नजदीक लिया जा सकता है. लेकिन क्या होता है, जैसे जैसे order बढ़ता है circuit का complexity बढ़ती है या वो circuit बड़ा बड़ा बनते जाता है, मतलब component ज्यादा लगते हैं. However, the complexity increases with the order of the filter. ऐसा इसलिए बता रहा हूँ कि suppose ये low pass filter है, correct है, अगर ये इसमें और एक stage लगा दिया जाए तो ये इससे और बेटर बन जाता है. तो ये हो गया सेकंड ऑर्डर, दो लगा रहे, ऐसे और एक लगाए तो थर्ड ऑर्डर और भी शार्प हो जाएगा, लेकिन इसके साथ में अटेन्युएशन सिग्नल का बहुत ज्यादा होते जाएगा और कॉम्प्लेक्सिटी यानी इतने कंपोनेंट भी लगेंगे. सो दैट इज एक जगह एडवांटेज मिल रहा है, दूसरी जगह ये. व्हाट आई मीन टू से, सपोज ये फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है और एक फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ये है, दूसरा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ये है और तीसरा फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ये है. कौन सा वाला बेटर कहलाएगा, ब्लैक ब्लू या रेड? ब्लैक. ब्लैक वाला, क्योंकि ये टुवर्ड्स आइडियल है, बराबर है. और ये ऑर्डर के साथ में जैसे ये 20 डेसिबल पर डिकेड है तो नेक्स्ट ऑर्डर में ये 40 डेसिबल पर डिकेड हो जाएगा और ये 60 हो जाएगा. ऐसे करते करते ये बढ़ रहा है, लेकिन उसके साथ में कॉम्पोनेंट्स भी बढ़ते जा रहे हैं हमारे, ये आरसीआरसी ऐसे बढ़ते जा रहे हैं, तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ रही है, सिग्नल अटेन्युएशन ज्यादा होगा. ठीक है, तो इसको रोल ऑफ बोलते हैं. यहाँ पे लिखवा देता हूँ लगत में, द रेट एट विच द गेन ऑफ द फिल्टर चेंजेस. देखो पहले फ्लैट है, उसके बाद इस फ्लैट से ये 20 डेसिबल नीचे गया है. यू कैन से देर इज अ चेंज ऑफ 20 डेसिबल पर डिकेड आफ्टर दिस कट ऑफ फ्रीक्वेंसी. सो यू कैन से द रेट एट विच द गेन ऑफ द फिल्टर चेंजेस in the stop band is determined by the order of the filter. For example, agar first order hai, suppose low pass filter, so the gain roll off at the rate of 20 decibel per decade in the stop band. Why for second order LPF this will be 40 decibel per decade and so on. Theek hai, aise badhte jayega. So I hope you are able to understand what is meaning by roll off rate. So let us see now first active filter, that is first order low pass filter. Achha, before that, can anybody tell me, aap logo ko complex number ke thode concept clear hai kya? Main jaise, for example, jaise ye likh raha hu, A plus JB. Ya aisa term aaya hai kya? Ya A plus IB, 5 plus J6, ya 5 plus I6. Ya aise aaya hai kya aap logo ko complex number, aapko malum hai thoda? Ye nahi. आपने इलेक्ट्रिकल या काय में आया है क्या ये सब? नो सर. नहीं, वो जे वाली टर्म नहीं आई कभी. सो एक चीज बता देता हूँ, थोड़ा सा बताना ही पड़ेगा. मैथ्स में एक टॉपिक होता है कॉम्प्लेक्स नंबर, बस हल्के से बताता हूँ, ज्यादा डिटेल में नहीं ले जाता. आई इसको एक कॉम्प्लेक्स नंबर बोलते हैं, विच इज अंडर रूट ऑफ माइनस वन. स्क्वायर रूट ऑफ माइनस वन इज इट इज नॉट डिफाइनेबल, इट कैन नॉट बी कैलकुलेटेड. सो वी एज्यूम दैट दिस स्क्वायर रूट ऑफ माइनस वन इज टर्म्ड एज I, जो हम इलेक्ट्रिकल में इसको J कर देते हैं, क्योंकि ना I करंट लेते हैं ना, इसलिए I की जगह J लेते हैं. मैथ्स में I चलता है और हमारे इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में J लेते हैं. इतना समझ में आया क्या, पहले ही बता दो. अब मैथ्स के लैंग्वेज में इसको देखो, ये रियल एक्सिस है, ये वाली एक्सिस रियल है और ये वाली इमेजिनरी एक्सिस है. तो अगर कोई टर्म हमको दिखाना है, कुछ बताना है, कि सपोज ये अभी दिखा है 5 plus I6, इट मींस इट हैज अ रियल टर्म ऑफ 5. सो वी'ल शो दैट वन बाय 1, 2, 3, 4, 5. यहाँ पे 5 पे आ गया, देन 6 इन द इमेजिनरी, तो ये इमेजिनरी नंबर है 3, 4, 5, 6. इन दोनों का जो क्रॉस सेक्शन है, दैट क्वांटिटी इट विल बी रिप्रेजेंटेड एज, ठीक है, ये जो है, ये अगर इसको नाम दे दिया मैंने सपोज x, तो ये x इज रिप्रेजेंटिंग 5 plus i6. ये समझ में आया अभी कि 5 इज रिप्रेजेंटिंग ए रियल क्वांटिटी, 6 इज a magnitude in the imaginary quantity, और ये उसका resultant है. अब law of parallelogram तो पढ़ा होगा, law of parallelogram पढ़ा है कि नहीं? अगर कोई force है, ये force, ये एक vector quantity होती है, जिसको कि एक magnitude होता है और direction होती है. This is
the angle means direction and it will have the magnitude जैसे अभी बताया. तो इसका ये जो x component है मतलब the vertically if it is projected this may be phi u real quantity and the vertical sorry ये vertical हो गया ये horizontal ये जहाँ कट रहा है suppose it may be 6 and that's why it is representing phi u plus j6 means it is a resultant of these two. So how do we calculate? अगर law of parallelogram उतना नहीं मालूम है तो आप सिर्फ याद रखना जितना मैं बता रहा हूँ. ये थोड़ी चीजें इसलिए जानबूझ के background बता रहा हूँ कि मुझे किसी ने बताया कि आपको maths में complex number नहीं लिया गया है क्योंकि ये थोड़ा सा concept लगेगा मुझे. तो एक बात याद रख लो कि अगर a plus ib है जिसको मैं कि अब a plus jb लिख रहा हूँ तो इसका इसको बोलते हैं rectilinear form में represent करना और दूसरा होता है polar form में. पोलर फॉर्म में यानी यहाँ ये बता रहा है कि ए इज एक्स एक्सिस कंपोनेंट, ये ए इज एक्स एक्सिस कंपोनेंट, बी इज वाई एक्सिस कंपोनेंट, जिसको हम इसको इमेजिनरी बोलेंगे और इसको रियल बोलेंगे, रियल इमेजिनरी. तब इसका हमको इस तरीके से निकाले तो ये हमको क्वांटिटी मिलती है ये वाली. इसी का पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंटेशन होता है, पोलर फॉर्म में इसका रिजल्टेंट कैसे निकाला जाता है, उसका मैग्नीट्यूड एंड उसका एंगल. ये कैसे निकालते ये एक बार बता दिया कि आपको हमेशा के लिए याद रहेगा. अगर a प्लस जे बी है इसको रिप्रेजेंट इस तरीके से करते हैं कि मैग्नीट्यूड होता है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम मालूम होता तो आप बोलते हैं इसका स्क्वायर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. यानी 5 प्लस जे 6 है तो कितना होगा इसका इसका मैग्नीट्यूड, इसका 5 प्लस जे 6 का मैग्नीट्यूड रूट ऑफ 5 स्क्वायर प्लस 6 स्क्वायर. बस अब दूसरी चीज याद रखना एंगल ये होता है tan इनवर्स ऑफ जो कॉम्प्लेक्स कॉम्पोनेंट है दैट डिवाइडेड बाई रियल कॉम्पोनेंट यानी बी बाय ए. ये दो चीज याद रख लिए तो आपका सब कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए. बस यही दो चीज याद रखना है कि पोलर फॉर्म में इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं. सपोज इसको मैंने नाम दिया होता जेड और इसको थीटा तो इसको ऐसा रिप्रेजेंट किया जाता है जेड एंगल थीटा यानी इसका मैग्नीट्यूड ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एंगल tan इनवर्स ऑफ बी बाय ए. ठीक है इस तरीके से इसका ये मतलब कि अगर 5 प्लस j 6 है इसका इक्विवेलेंट हो जाएगा ये स्क्वायर रूट ऑफ 5 स्क्वायर प्लस 6 स्क्वायर और एंगल हो जाएगा tan इनवर्स ऑफ 5 इस तरीके से. ये जो tan इनवर्स इतना याद रहेगा क्या. अब ये कॉन्सेप्ट अपने यहाँ कहाँ लगता है ये थोड़ा सा बता देता. अगर एक रजिस्टर है इसमें कितने भी रजिस्टर अगर लगा दिया जाए इसको अगर वोल्टेज देंगे ना इसका जो करंट इसमें से जाएगा दैट विल बी इन द सेम फेज. अगर वेक्टर के फॉर्म में दिखाया कि ये वोल्टेज है सो देयर विल बी सर्टेन करंट ये वी है ये आई है. यस सर. ठीक है ना बोथ आर इन सेम फेज. बट यही चीज जब इसके अंदर रिएक्टिव कंपोनेंट आता है तब इसके साथ में कितने सारे रजिस्टर है उस सब का एक इक्विवेलेंट रजिस्टर और यहाँ एक रिएक्टिव कंपोनेंट आ गया कैपेसिटर या इंडक्टर या दोनों तो ये कैपेसिटिव रिएक्टेंस है ये इंडक्टिव रिएक्टेंस है ये सी है ये एल है ये R है. तो इसका ये जो C का इफेक्टिव इम्पीडेंस या उसको रिएक्टेंस जिसको बोलते हैं रिएक्टेंस तो रिएक्टेंस दो होंगे एक कैपेसिटिव रिएक्टेंस रहेगा जो कि बहुत बार टर्म मैंने यूज भी किया होगा रिएक्टेंस. कैसे लिखते हैं रिएक्टेंस को लिखते हैं X और कैपेसिटिव रिएक्टेंस को लिखेंगे XC. ये होता है अगर इस तरीके से फॉर्मेट में देखा जाए तो ये 1 अपॉन ये जो कॉम्प्लेक्स नंबर के J ओमेगा C यानी 1 अपॉन J 2 पाई एफ सी. वही इंडक्टिव रिएक्टेंस होता तो XL. तो ये इंडक्टर और कैपेसिटर कैसे 90 डिग्री अलग अलग रहते ये बता रहा हूं. ये होता है J ओमेगा L. ये इनवर्स में जाता है और ये ऊपर जाता है मतलब ये XL लिखा है इसको J ओमेगा L यानी J 2 पाई एफ एल. ठीक है ये एंगुलर फ्रीक्वेंसी W यानी 2 पाई एफ की वैल्यू रहती. तो इंडक्टिव रिएक्टेंस ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इंडक्टेंस होता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है. इसका ये मतलब कि अगर ये वोल्टेज कंपोनेंट रिप्रेजेंट कर रहा है तो करंट कंपोनेंट इन इंडक्टर ये रिप्रेजेंट करेगा तो करंट कंपोनेंट इन कैपेसिटर ये रिएक्टेंस ये करेगा. इन सब की मैग्नीट्यूड के हिसाब से एक रिजल्टेंट करंट फ्लो होगा जो कि वोल्टेज और करंट में इन फेज नहीं आएगा थोड़ा सा एंगल चेंज होगा. गेटिंग माय पॉइंट. अब इसको कैसे लिखते हैं ये बताता हूं कि आर प्लस जे एक्स ये यानी इंपीडेंस कहलाता है. इसका ये मीनिंग है कि रेजिस्टेंस है और सपोज उसमें इंडक्टर भी और इसमें कैपेसिटर है इन दोनों का मिला के जो भी रिएक्टेंस बना और इसका रेजिस्टेंस रहा तो इसको लिखा जाता है टोटल इंपीडेंस जो है मतलब यहाँ से जाने वाला करंट जो है यहाँ से जाने वाला करंट जो है अगर ये एसी है तो करंट रहेगा टोटल वी बाय जेड.
ये इम्पीडेंस जो है ये इस तरीके से डिफाइन करते हैं कि ये सीरीज कॉम्पोनेंट में आर प्लस जे एक्स, वेर एक्स इज टोटल रिएक्टेंस। तो यहाँ टोटल रिएक्टेंस क्या होगा, आर प्लस जे एक्सएल माइनस एक्ससी, एक्सएल माइनस एक्ससी। अब ये माइनस कैसे आया अगर एक बार पूछना है तो मैं आपको फिर से बताता हूँ कि जेड इज इक्वल टू क्या होगा, आर प्लस यहाँ देखो जे एक्सएल और इसका क्या होता है प्लस वन अपॉन जे एक्ससी। अब आपको बताता हूँ, अभी हमने बताया था कि j इज इक्वल टू क्या है, स्क्वायर रूट ऑफ माइनस वन, ठीक है। व्हाट विल बी j स्क्वायर, इसका स्क्वायर हो जाएगा कितना आ जाएगा, माइनस स्क्वायर माइनस वन, बराबर है। तो बस यही लिख रहा हूं, इसको अगर j से प्रोडक्ट भी कर दिया और डिवाइड भी कर दिया तो ये j j क्या हो जाएगा यहाँ पे, ये j और j से प्रोडक्ट किया तो माइनस, और ऊपर आ जाएगा माइनस j अपॉन xc, ठीक है, माइनस जे एक्स। इस तरीके से हम लोग इसको लिख सकते हैं, आर प्लस जे टोटल एक्स, वेर एक्स इज एक्सएल माइनस एक्ससी, एक्ससी बाय जे, वेर एक्स इज वन अपॉन ओमेगा सी, इस तरीके से। और जे जे से प्रोडक्ट किया तो ये जे स्क्वायर हो गया यानी माइनस वन हो गया और ये जे बाहर आ गया, इस तरीके। सो यू आर गेटिंग माई पॉइंट कि एक्सएल इज इक्वल टू जे एक्सएल इज इक्वल टू जे टू पाई एफ एल और जे एक्स इज इक्वल टू वन अपॉन टू पाई एफ सी। तो अगर ये एक्ससी बाय जे है ये भी जे आ जाएगा नीचे। तो क्या समझ में आया अपने को, और एक चीज समझना, कभी भी जे से क्या मीनिंग होता है ये आपको और ज्यादा क्लियर करेगा। सपोज ये 5 है, ये रियल है, रियल यानी रजिस्टिव, सपोज लो अपने एक रियल वैल्यू बोलो या रजिस्टिव बोलो, तो ये 5 है। इस 5 को अगर जे से प्रोडक्ट किया तो ये 90 डिग्री का शिफ्ट होता है, ऐसे समझना कि जे 5 यानी क्या, तो यहां दिखाओगे आप, और तुम इसको जे से मल्टीप्लाई करो क्या होगा, जे 5 को जे से मल्टीप्लाई किया तो क्या होगा, जे स्क्वायर 5, और जे स्क्वायर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस 5। ये माइनस 5 इधर दिखेगा, ये 5 रियल, ये 0, तो निगेटिव क्वांटिटी इधर आएगी कि नहीं, तो ये इसका मतलब, और जे से प्रोडक्ट किया तो ये 90 डिग्री का शिफ्ट, और जे से प्रोडक्ट करो इसको तो माइनस 5j हो जाएगा, और जे से प्रोडक्ट किया तो माइनस 5j हो गया, और माइनस 5j को जे से प्रोडक्ट करो क्या हो जाएगा बता दो एक बार, माइनस 5 इंटू माइनस 1, क्योंकि जे स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस 1, तो ये 5 हो जाएगा। तो बराबर आ रहा है ये 90 डिग्री का, फिर से इधर आ गया वापस। इस तरीके से एवरी जे कंट्रीब्यूट्स टू द एंटी क्लॉक वाइज ऑफ 90 डिग्री रोटेशन। आई होप आई मेड यू क्लियर। इतना अगर ध्यान रख लिए तो भी आपका कॉम्प्लेक्स का समझ में आ जाएगा। ये इसलिए बोल रहा हूँ कि सपोज यहाँ पे रेजिस्टेंस है और यहाँ कैपेसिटर है, तो हम जब पोलर फॉर्म में लिखना है तो इसको प्योर आर बोलेंगे और इसको लिखेंगे हम एक्ससी बाय जे या माइनस जे एक्ससी। तो टोटल इम्पीडेंस यहाँ से यहाँ तक झेड होता है और वो झेड इज इक्वल टू आई कैन राइट आर प्लस जे एक्स, जो कि यह रिएक्टेंस कौन सा है, कैपेसिटिव। तो यह आ जाएगा एक्ससी बाय जे लिखते हैं इसको या माइनस जे एक्स, जब भी जैसे बताया जे जे से प्रोडक्ट किए, तो ये याद रखे तो भी अपना काम हो जा रहा है। अब इस बैकग्राउंड के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूँ, ठीक है। एक बार फिर से देख लेते कैसे किए, कि अगर कोई क्वांटिटी है 5 प्लस जे 6, वी रिप्रेजेंट लाइक दिस, 5 इन द रियल वन, 6 इन द इमेजिनरी। ये मैथमेटिकल लैंग्वेज हो गई हमारा, हम इसका एप्लीकेशन कायमे करते हैं, हम इसका एप्लीकेशन प्योर रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस शो करने में। तो रिएक्टेंस दो तरह के होते हैं, एक इंडक्टिव एक कैपेसिटिव, एक पॉजिटिव इमेजिनरी और एक निगेटिव इमेजिनरी में उसको रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि वेक्टर फॉर्म से हमको उसका डायरेक्शन और ये सब मिलता है। और इनका ये जो एडिशन हो रहा है 5 और 6 का, ये वेक्टर एडिशन है, 5 प्लस 6 11 नहीं हुआ, ये अल्जेब्रिक एडिशन है। तो 5 प्लस जे 6 हुआ, मतलब हम ये बताना चाह रहे कि 5 इज अ मैग्नीट्यूड एट द रियल एक्सिस, मतलब एक्स एक्सिस, और 6 इज अ मैग्नीट्यूड एट द वाई एक्सिस और इमेजिनरी एक्सिस, और इन दोनों का जो भी रिजल्टेंट निकलेगा वो होगा इसका रिजल्टेंट, जो कि अगर रजिस्टर रिएक्टेंस है तो इम्पीडेंस हो जाएगा और उसकी डायरेक्शन टेन इनवर्स ऑफ थीटा से निकल जाएगा। सो विद दिस कॉन्सेप्ट लेट अस स्टार्ट विथ एक्टिव फिल्टर और फर्स्ट ऑर्डर लो पास फिल्टर। सर्किट इज वेरी सिंपल, आप लोगों ने जैसा पढ़ा है इसके पहले भी वैसे ही है। दिस इज एज यूजुअल आरएफ आर1 एंड हियर एट द इनपुट साइड ऑफ द नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल हमने क्या कर दिया, एक रजिस्टर और एक कैपेसिटर ये लगा दिया। अब आपको पहले के अपने पैसिव फिल्टर के कंपोनेंट से आपके इतना तो ध्यान में आया होगा कि ये अगर इनपुट यहाँ पे दे दिया मैंने,
मतलब ये इस तरीके से कनेक्टेड है, ये इनपुट अगर यहाँ दे दिया और यहाँ आर है और यहाँ सी है और ये कंपोनेंट हमने नॉन इन्वर्टिंग को दिया, तो जब कैपेसिटर में से यानी दो टाइप के हमने सर्किट देखे कि एक रजिस्टर और कैपेसिटर में आउटपुट लेते हैं और एक कैपेसिटर के रजिस्टर में आउटपुट लेते हैं, तो कौन सा लो पास फिल्टर होता है कौन सा हाई पास फिल्टर होता है ये हमको अब मालूम है। ये जब है इंटीग्रेटर जो है वो लो पास फिल्टर होता है, जब कैपेसिटर आउटपुट में रहता है तो लो पास फिल्टर होता है। ठीक है, यह लोड आप आरएल दिखा सकते हैं कि लोड कनेक्टेड है, नहीं दिखाया तो भी चलता है, इसका मीनिंग है कि लगाई हुआ है। सो इज इट क्लियर यहाँ तक के, देन आई कैन मूव अहेड। ये सर्किट तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी ने ये नहीं बताया कि ये ग्राउंड होना चाहिए आर वन, और बहुत सारे लोग एक बता रहा हूँ क्वेश्चन करके सब असाइनमेंट में प्लस वीसीसी और माइनस वी दिखाते नहीं है। सो फ्रीक्वेंसी रिस्पांस किस तरीके से रहता है, लेट अस सी। इट हैज अ फ्लैट रिस्पांस टू सर्टेन टाइम एंड देन इट गोज ऑन डिक्रीजिंग। ये क्या है, ये वाई एक्सिस क्या होगा फ्रीक्वेंसी रिस्पांस में, गेन, और ये फ्रीक्वेंसी। सो इफ दिस इज द क्लोज लूप गेन ए एफ, द गेन एट विच दिस रिड्यूसेस टू 0.707 टाइम्स ऑफ ए एफ और 3 dB लोअर, मतलब अगर डीबी में है तो -3 dB, ये जहां कटता है इसी को कट ऑफ फ्रीक्वेंसी बोलते हैं और ये इसका बैंडविड्थ डिफाइन करता है, ये कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है। तो लो पास फिल्टर में हम इसको हाई कट ऑफ फ्रीक्वेंसी बोलते हैं और हाई पास फिल्टर में लो कट ऑफ फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। सो एटलीस्ट यू विल बी एग्रीइंग विद मी दैट दिस इज इट्स पास बैंड एंड दिस वी आर रिजेक्टिंग, सो इट इज स्टॉप बैंड एंड दिस रोल ऑफ रेट इज -20 dB/decade। इतना अगर आप फिगर में बताते हैं, इतना सर्किट बनाते हैं तो आपके आधे मार्क पकते हैं। मुझे ये सब डिटेल से ये होते हैं, पास बैंड स्टॉप बैंड 0.707 AF पे जा कट करता है फिर ये FH, ये सब दिखाया तो देन आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू हैव अंडरस्टूड द टॉपिक। अच्छा, इसका आप एनालिसिस कैसे करेंगे हम इस सर्किट का, कैन एनीबॉडी टेल मी? जरा देखते हैं पहले, ये पहले बताओ कि इनवर्टिंग टाइप का है एम्पलीफायर के नॉन इनवर्टिंग टाइप का है? नॉन इनवर्टिंग। पक्का? इनपुट किस साइड में देख लिए, इनवर्टिंग की नॉन इनवर्टिंग? बराबर है, बिल्कुल बराबर। अब इसका रेजिस्टेंस हम आर दिखाते हैं, इसका रिएक्टेंस क्या दिखाते हैं अभी बताया था मैंने आपको, या तो XC/J लिखो, हाँ XC/J, अब पोलर फॉर्म में कर रहा हूँ, या फिर -JXC, ये दोनों इक्वल है, ये आपको ध्यान में आ गया ना, ये XC/J है ना, इसको J न्यूमरेटर और J डिनोमिनेटर से प्रोडक्ट कर दिया, ये हो गया JXC और नीचे आ गया J2। अब J2 is equal to -1, तो माइनस बराबर है क्योंकि J is equal to √-1, तो J2 is equal to -1। कभी भी याद रखना J^4 = 1, क्योंकि -1 का स्क्वायर 1 हो जाएगा। So, ऐसे हमको फिल्टर रिस्पांस मिलेगा। अब इन सब की वैल्यू क्या होंगी, ये सब करने के लिए थोड़ा सा हमको डेरिवेशन, अब बताओ इसका आउटपुट क्या आएगा, यानी गेन कैसे निकालेंगे हम? आपको याद आ रहा होगा कि नॉन इनवर्टिंग जब एम्पलीफायर रहता है तो इसका गेन रहता है 1+RF/R1, लेकिन आउटपुट इज इक्वल टू 1+RF/R1 टाइम्स Vin नहीं रहता, यहाँ का वोल्टेज रहता है। पक्का? ये तो ठीक है, ये V1 रहता है, ऐसे ही है ना? हेलो, यस सर। तो ये हमको V1 निकालना है, तो V1 इज अ वोल्टेज अक्रॉस दिस कैपेसिटर, तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस को अपने रेजिस्टेंस जैसे मानना, रिएक्टेंस को, तो आप निकाल सकेंगे। तो V1 की वैल्यू क्या होगी वोल्टेज डिवाइडर में, इस रिएक्टेंस के अक्रॉस में वोल्टेज, क्योंकि ये दो सीरीज में R और C, सो आई कैन डायरेक्टली राइज, अगर ये मालूम है तो R2/R1+R2 इस लैंग्वेज में -JXC/टोटल R+-JXC इनटू टोटल वोल्टेज V, ये समझ में आया क्या? बताओ, फिर मैं आगे बढ़ू। V1 इज अ वोल्टेज अक्रॉस दिस कैपेसिटर हुज रिएक्टेंस इज दिस वन, सो दिस रिएक्टेंस डिवाइड बाय टोटल रिएक्टेंस इनटू ये वोल्टेज V। ये हम बहुत बार कर चुके हैं रेजिस्टेंस के फॉर्म में, ये इतना सा बताने के लिए मैंने सब आपको कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ा है, इज इट ओके? अगर यहाँ पे आर रहता R1, यहाँ R2 रहता, ये V1, ये V1, तो V1 की वैल्यू होती R2/R1+R2 × V। अब यहाँ भूल जाओ, यहाँ R1 है और यहाँ XC है, बस इतना याद रखो, तो ये हो जाएगा V1 = XC/R+JXC। अब ये यहाँ पे है एक्चुअल में कैपेसिटर, तो -JXC/R-JXC × V। अब क्लियर हो गया क्या? यस सर। तो बड़े आगे थोड़ा सा सिर्फ वैल्यू रखूंगा यहाँ पे, इससे आपको फ्रीक्वेंसी के कंपोनेंट्स क्लियर होंगे जब इस फॉर्मेट में लिखेंगे तो, समझे? तो XC = क्या है, XC की वैल्यू कितनी है? 1/2 बस वही वैल्यू यहाँ रख रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे
वो वैल्यू रखने के कारण यहाँ आ गया, ये तो माइनस जे को 1/j भी लग सकता हूँ मैं, तो जे 1/j 2 पाई Fc इंटू वी इन अपॉन आर प्लस, ये माइनस जे को 1/j लिख रहा हूँ, जे 2 पाई Fc, ये माइनस जे करने की जरूरत ही नहीं थी, 1/j ही लिखा रहता तो चल जाता था मुझे, ये ठीक है यहाँ तक कि ये स्टेप क्या किया है मैंने, दिखा क्या एक्स इज इक्वल टू वन अपॉन टू पाई एफ सी, यस बस उतना ही लिखा है मैंने। ये करने से आपको आइडियाज क्लियर होंगे सब, ये जब लिखेंगे तो ही आइडिया क्लियर होंगे। अब देखो सिर्फ क्या कर रहा हूँ, ये एलसीएम निकाला, इन दोनों का प्रोडक्ट करूंगा, ये दोनों दोनों कैंसिल हो जाएगा, या फिर आपको एक स्टेप बढ़ा के बताता है, 2 पाई Fc यहाँ पे क्या आएगा, ये इसका एलसीएम 2 पाई Fc और ये आर इसके साथ प्रोडक्ट होगा, जे 2 पाई Fr c प्लस 1 इंटू वीन इज इक्वल टू वीन अपॉन कितना आ गया 1 प्लस जे 2 पाई Fr c ये कैंसिल हो जाएगा कि नहीं, ये ऊपर चले जाएगा तो यस सर बराबर है कि नहीं। ए बाई बी अपॉन सी बाई डी इक्वल्स टू ए बाई बी इंटू डी बाई सी, ठीक है कर लो अपने आप आ जाएगा। तो आउटपुट वोल्टेज कैसे निकालेंगे फिर हम, 1 प्लस Rf अपॉन R1 इतना गेन टाइम्स V1, बस ये V1 की वैल्यू यहाँ रख देते हैं क्योंकि दिस इज नथिंग बट AfV1, AF इज गेन ऑफ नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, ठीक है। सो बस ये वैल्यू रख रहा हूं मैं, सो आउटपुट वोल्टेज आएगा 1 प्लस Rf अपॉन R1, V1 की वैल्यू कितनी है अभी निकाली अपन ने, Vin अपॉन 1 प्लस J 2 पाई Fr c, दिस इज लाइक इसको मैं शॉर्ट में ये 1 प्लस AfRf के सिर्फ AF लिखता हूँ, ठीक है चलेगा ना, AF की वैल्यू है यहाँ तक के, ठीक है। अब मैं गेन निकाल रहा हूँ और कुछ नहीं, यस गेन निकाल रहा हूँ, VO बाई Vin इज इक्वल टू AF अपॉन 1 प्लस J 2 पाई Fr c। अगर यहाँ रेजिस्टेंस होता तो आपको VO बाई Vin डायरेक्ट AF आता, लेकिन अब ये फ्रीक्वेंसी पे, ये गेन जो है ये फ्रीक्वेंसी पे डिपेंडेंट कंपोनेंट है, मतलब विथ फ्रीक्वेंसी गेन विल चेंज, करेक्ट है कि नहीं है, विथ फ्रीक्वेंसी गेन विल चेंज, कैसे कैसे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इस गेन को, इनवर्सली यस यस यस, यानी विद द इंक्रीज इन फ्रीक्वेंसी गेन डिक्रीज होगा ना, बराबर है, बस यही तो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं। देखो लोअर फ्रीक्वेंसी में यू आर गेटिंग 1 प्लस Rf अपॉन R1, ये AF मिल रहा है, इसी को पास बैंड गेन बोलते हैं, लेकिन एक समय के बाद जब फ्रीक्वेंसी बढ़ता है ना तो इसका गेन डिक्रीज होना शुरू हो जाता है, और अगर इसका डिक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है डिक्रीज हो रहा है, तो ये अगर जब उसके 0.707 टाइम्स मतलब 70% या 3 dB माइनस जहां आएगा, ये इतनी कट ऑफ, ये इतनी यूजफुल है, मतलब इतना ये फ्रीक्वेंसी पास कर सकता है, इसके बाद का ये रिजेक्ट हो रहा है ऐसा मान के चलते हैं, ठीक है। सो इट इज प्रूव्ड, आप ही लोग देख रहे हैं कि कैसे इसमें विद द इंक्रीज इन फ्रीक्वेंसी द गेन इज डिक्रीजिंग, ओके। सो लेट अस सी दिस वन, सो आई कम टू अप टू दिस, इसी को मैं अब देखो क्या लिख रहा हूं, 1 प्लस J जैसा का वैसा रखा है, ठीक है, F को भी छोड़ दिया और बाकी जो क्वांटिटी है ना इसको नाम दे दिया F by FH, मीनिंग ये कि मैंने FH की वैल्यू क्या रखा, 1 अपॉन 2 पाई Rc, यही कट ऑफ फ्रीक्वेंसी कहलाता है, ठीक है, दिस इज हाई कट ऑफ फ्रीक्वेंसी ऑफ द फिल्टर। अब सिंपल रिलेशन बन गया, गेन का जो रिलेशन बन गया VO बाई Vin, ये आपका आ गया AF अपॉन 1 प्लस J F बाई FH। ये क्यों किया कि ये 2 पाई R c ये सब कांस्टेंट वैल्यू है, चेंज क्या हो रहा है सिर्फ फ्रीक्वेंसी, पाई की वैल्यू कांस्टेंट है, 2 की वैल्यू कांस्टेंट है, R की वैल्यू, C की वैल्यू, कंपोनेंट में ऑटोमेटिक चेंज तो नहीं होगा सर्किट में, ओनली चेंजिंग इज फ्रीक्वेंसी। सो नाउ वी कैन से सिंपली कि यहाँ AF जो रिप्रेजेंट कर रहा है इसको बोलते हैं 1 प्लस Rf अपॉन R1 जो वैल्यू है इसको बोलते हैं पास बैंड गेन ऑफ द फिल्टर, और F इज फ्रीक्वेंसी ऑफ इनपुट सिग्नल, जो भी आप इनपुट सिग्नल लगा रहे हैं, जैसे आप प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो फंक्शन जनरेटर से उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज करते जा रहे हैं, और FH इज जो कि आपने वैल्यू निकाला है 1 अपॉन 2 पाई Rc हाइयर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी, ये आपको कैलकुलेशन करने में काम आती है। इसका मतलब अब बताओ कि मुझे एक फिल्टर डिजाइन करना है, लो पास फिल्टर 1 kHz का, कैसे डिजाइन करूंगा बताओ, हाउ कैन आई डिजाइन दिल कट ऑफ फ्रीक्वेंसी 1 kHz का अगर मुझे करना है तो कैसे करेंगे, सी की वैल्यू चेंज करें, हाँ तो किस पे रखेंगे 1 kHz की वैल्यू किसके बराबर रखेंगे, ये FH, FH इज 1 kHz यानी 1000 यानी 1 अपॉन 2 पाई Rc, तो 2 पाई की वैल्यू मालूम है, सिर्फ Rc की वैल्यू पता करना है, तो C एज्यूम करना
और R वैल्यू कैलकुलेट करना। अगर ये बराबर यूजफुल रेंज में है तो C को चेंज नहीं करना। अगर यूजफुल रेंज में नहीं है, जैसे 50 ओम आ गया या 100 ओम आ गया, तो इसका मतलब हमको कैपेसिटर कम करना पड़ेगा, तब रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। ये दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है RC, तो इस तरीके से करना है। जैसे सपोज आपने C इक्वल टू 1 माइक्रोफेराड ले लिया और कैलकुलेशन में R आ गया 100 ओम, तो आप इसको कम कर दो ना, C को कम करोगे तो R की वैल्यू बढ़ जाएगी, तो C इक्वल टू फिर अगले बार में 0.1 कर लेना, तो R की वैल्यू अपने आप 1 के हो जाएगी। अगर इसको 0.01 किया तो ये 10 के हो जाएगी। इस तरीके से रहेगा, ठीक है, इस तरीके से कैलकुलेशन करना है। अब आप मेरे ख्याल से स्टेबल वगैरह या ऑसिलेटर वगैरह में आप लोगों ने डिजाइन कर चुके हैं, ये डिजाइन आपको एक्टिव फिल्टर की भी करते आना चाहिए। अब इसमें काम की चीजें क्या क्या ध्यान में आई आपको, एक होता है पास बैंड गेन, जो कितना है 1+RF/R1। तो हम जब इंटीग्रेटर में भी पढ़ते थे या इसमें भी, कि फॉर लो फ्रीक्वेंसी दिस कैपेसिटर हाउ इट विल बिहेव, XC=1/2πfc, तो फॉर लोअर फ्रीक्वेंसी दिस XC विल बी वेरी हाई, एज गुड एज ओपन सर्किटेड। एज इट इज ओपन सर्किटेड, फुल इनपुट इज अप्लाइंग हियर, सो यू आर गेटिंग आउटपुट इक्वल्स टू 1+RF/R1 टाइम्स इनपुट वोल्टेज, सो इट इज एज गुड एज द पास गेन। सो यू हैव अ फ्लैट गेन टिल सर्टन टाइम, देन आफ्टर सर्टन फ्रीक्वेंसी एज दिस रिएक्टेंस बिकम्स ऑब्जर्वेबल, और यू कैन से दिस V1 गो ऑन डिक्रीजिंग, देयर बाई VO गो ऑन डिक्रीजिंग, देयर बाई गेन डिक्रीजेस विद द इंक्रीज इन फ्रीक्वेंसी, क्योंकि जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी अब रिएक्टेंस कम हो रहा है, तो रिएक्टेंस कम हो रहा है तो यहाँ पे वोल्टेज थोड़ा थोड़ा कम होगा, क्योंकि रजिस्टर डिवाइडर नेटवर्क है, तो इस तरीके से वोल्टेज कम होगा आउटपुट कम होगा, तो गेन कम होगा, तो गेन डिक्रीज होना शुरू होगा। तो एट सर्टन फ्रीक्वेंसी ऑफ FH इट विल कम टू अ 0.707 टाइम्स। अब इसी को थोड़ा और अच्छे तरीके से इसको समझाते हैं। इसी को अगर मैं पोलर फॉर्म में रिप्रेजेंट करूँ, कन्वर्टिंग अभी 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 जो आया था ना अपना VO by VIN कितना आया था, AF/1+JF/FH, इसी को पोलर फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, जब भी बताया था उसी तरीके से, कि ये AF की क्वांटिटी जो है इसमें कोई भी इमेजिनरी क्वांटिटी नहीं है, मतलब J जीरो है, इसमें 1 है प्लस J समथिंग टाइम F/FH है, तो इसका रिजल्टेंट वैल्यू रहेगा इसका AF विथ नो एंगल, क्योंकि आप जब स्क्वायर रूट ऑफ AF² + 0² करेंगे तो ये AF ही आएगा, और थीटा जब निकालेंगे न्यूमरेटर का, टेन इनवर्स ऑफ 0/AF, तो ये टेन इनवर्स ऑफ 0 ही आएगा, तो टेन इनवर्स ऑफ 0 0 ही होता है। तो अगर A+JB है और C+JD है, तो इसका पोलर फॉर्म में क्या होता है, इसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा A² + B² और इसका पोलर फॉर्म में टेन इनवर्स ऑफ B/A, सेम डिनोमिनेटर का C² + D² और एंगल हो जाएगा टेन इनवर्स ऑफ D/C। चाहे तो आप ऐसे भी बोल सकते कि इसका मैग्नीट्यूड हो जाएगा A² + D² / C² + D² का स्क्वायर रूट, और एंगल के वक्त ये एंगल माइनस ये एंगल हो जाएगा, यानी कि θ1 - θ2, यानी ये डिनोमिनेटर में है तो माइनस हो जाता है, ठीक है। यही चीज अब हम यहाँ करके दिखा रहे, अपना VO/VIN कितना है, ये है AF/1+JF/FH, सो इन द पोलर फॉर्म इट विल बी रिप्रेजेंटेड एज AF 0 डिग्री और इसका स्क्वायर रूट ऑफ 1+F/FH का होल स्क्वायर, और एंगल क्या रहेगा इसका, टेन इनवर्स ऑफ क्या आएगा इसका एंगल, F/FH, क्यों, क्योंकि ये B/A क्या है 1, तो F/FH आ जाएगा। हाँ, तो मैग्नीट्यूड कितना हो गया हमारा VO/VIN का, अब हम देख रहे हैं मैग्नीट्यूड, तो हमारा मैग्नीट्यूड है AF/√1+F/FH होल स्क्वायर। तो अब इसको एनालाइज करेंगे, और फेज शिफ्ट कितना हो गया, फेज शिफ्ट ये ऊपर 0 डिग्री, 0 - this, यानी कि -10 inverse of F/H, माइनस क्यों आया ध्यान में, है ना, डिनोमिनेटर में करके ऊपर का दिस माइनस दिस, 0 - this, तो दिस इज फेज एंगल। आई कंटिन्यू नेक्स्ट, नाउ आई क्लोज।